आपने हमेशा एक्सपीरियंस किया होगा कि जब भी आपका पेट खाली होता है तो हमारे स्टमक में से ऐसी फ़नी आवाज़ आती है, लेकिन इसके पीछे की साइंस क्या है, यही साइंस आज हम जानेंगे। सो इट्स अ डे 1 ऑफ 15 डेज चैलेंज, व्हाट्स साइंस बिहाइंड इट। तो सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर सच एन अमेजिंग वीडियोज़। इस साउंड को हम साइंस में बॉर्बोरिग्माई कहते हैं। एक्चुअली हमारे स्टमक और इंटेस्टाइन हमेशा मूव करती रहते हैं और इसी मूवमेंट को हम पेरिस्टाल्सिस कहते हैं, जो खाना, पानी और गैस को आगे पुश करती हैं। जब हमारा पेट बिल्कुल खाली होता है, उसके अंदर सिर्फ एयर या लिक्विड मौजूद होता है, तो ये स्टमक हमारा साउंड प्रोड्यूस करती है। एंड आई नो 90% लोगों को ये बात नहीं पता होगी।